एक किसान के पास एक गधा था जो बहुत मेहनती और वफादार था। हर दिन वो किसान का अनाज बाजार तक ले जाता था। एक दिन किसान ने ज्यादा बोझ गधे पर लाद दिया और उसे एक सेठ के घर भेजा। रास्ते में गधा थक गया और धीरे चलने लगा। सेठ ने उसे देखकर गुस्सा किया और उसे पीटने लगा। किसान ने तुरंत रोका और कहा कि गधा भी एक जीव है, उसे भी दर्द होता है। सेठ को अपनी गलती का एहसास हुआ और उसने माफी मांगी।